नमस्कार, मैं हूं सुशांत खेत्रपाल और छत्तीसगढ़ से एक महत्वपूर्ण समाचार आपके लिए। भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने एडवाइजरी जारी करते हुए स्पष्ट निर्देश दिए हैं कि 2 वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी भी प्रकार की खांसी की सिरप या सर्दी जुकाम की दवाएं नहीं दी जानी चाहिए। एडवाइजरी जारी होते ही छत्तीसगढ़ स्वास्थ्य विभाग ने तत्परता से कार्रवाई करते हुए सभी जिलों के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारियों तथा सिविल सर्जनों को आवश्यक निर्देश जारी कर दिए हैं। सभी शासकीय और निजी स्वास्थ्य संस्थानों को निर्देशित किया गया है कि भारत सरकार की इस गाइडलाइन का सख्ती से पालन सुनिश्चित करें। तो आप भी इस बात का ध्यान रखें और अपने सभी परिचितों को सूचित करें। महत्वपूर्ण समाचारों के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।